तो हमें आए थे यहाँ सैमसंग सॉरी IFB की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन। देख सकते हैं कितना पाक है ड्रम में, बट इनर कट होगा, ब्रैकेट समझ में नहीं आ रहा कैसा कट होगा। लास्ट टाइम रिपेयर करके गए थे, देख सकते हैं ड्रम एज ए न्यू तो नया है। बट ड्रम ब्रैकेट कट हो गया है, 2 सेट कट हो गया, चांसेस नहीं ऐसा कट होने का उससे। ब्रैकेट भी कितनी पाक है दोनों, बट है कि एक रीज़न ओवरलोडिंग या फिर कुछ और जो IFB का फ्रंट लोड है, देख सकते हैं। ड्रम का कितना पाक है। तो इसे अभी दूसरी ब्रैकेट डालना है इसे, तो जगह नहीं थी कि कोई सच खोलेगा, बहुत ही कंजेस्टेड जगह है। जगह तो बहुत कम है यहाँ, तो इसे अभी लेकर इसे लेकर नहीं जाता। कैसा आवाज़ कर रही है सुनिए। इस प्रॉब्लम को कस्टमर बुलाया था, लास्ट टाइम भी गैसकेट का प्रॉब्लम था ये, तो उसे सॉल्व करे थे। गैसकेट लगते थे तो उसे सॉल्व करे थे। अभी आके ड्रम प्रॉब्लम है, तो अभी ये रिपेयर नहीं होती है तब तक ब्रैकेट नहीं होगा। ब्रैकेट से डालना है इसे। ये देख सकते हैं IFB वॉशिंग मशीन, ड्रम प्रॉब्लम, ब्रैकेट प्रॉब्लम। तो ऐसा ही सच खोल लिया हमें। ये देख सकते हैं चंद बोल्ट हैं इसके। IFB एलिना, तो इसे सामान जाना सब बनाने वास्ते फिर के वास्ते ऐसा मशीन सच सराहा को करेंगे। ಇದು ಯಾರಾದರೂ ಬರ್ತಾರಾ ಇಲ್ಲಿ? ಯಾರು ಬರಲ್ಲ ಸರಿ, ಯಾಕಂದರೆ ಎಲ್ಲ ಬಿಚ್ಚಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ಅದಕ್ಕೆ। ये देखो ये ब्रैकेट अभी है, ये देख सकती है। तो अभी इसे बनाने जा रही हैं कस्टमर के घर पे। तो अभी जा रही है कस्टमर के ब्रैकेट फिट करना है। कौन के रहो ये खेल रही हॉकी, क्या बोलते हैं शटल कॉक। भाई 301 पे जाना है। तो अभी आइए कस्टमर घर के पास में है।
फिक्स हो गए हैं, ये देख सकते हैं पूरा। तो अभी इसकी पूरी कॉन्फ़िगरेशन तो फाइनली अभी